छोड़िए। बस छोड़िए। पहले जो जितना दर्द हो रहा था उतना हो रहा है ना, कम हो रहा है? ये जो प्रेशर देने से जो दर्द हो रहा था, हाँ वो थोड़ा कम लग रहा है। कम लग रहा है। ये पहला ट्रीटमेंट हो रहा है ना? हाँ। ठीक है। ज्यादा दर्द हो रहा है, ऐसे करने से भी है। ओके। नहीं बस छोड़िए। हो गया, बस छोड़िए। सांस लेके छोड़िए। आराम से सांस लीजिए। बस नहीं हो रहा, आराम से। पहले जितना हो रहा था उतना नहीं, ये जो पहले दबाने से अब जो नहीं हो रहा है, वैसे तो दर्द लगता है। पहले से कम हो रहा है। कम तो कभी है लेकिन यहाँ पर दर्द हो रहा है। ठीक है, बस छोड़िए। बस चलिए, ऐसे बस हाथ ऐसे ऐसे कीजिए। ठीक है, अभी चेक कीजिए। थोड़ा बेहतर हुआ? ठीक है, अभी ये फर्स्ट सेशन हुआ है। ठीक है, अभी कैसा महसूस हो रहा है? अभी थोड़ा बेहतर लग रहा है, आज पहली बार। अच्छा, फर्स्ट सेशन हुआ? अब फर्स्ट सेशन है, थोड़ा ठीक लग रहा है। थोड़ा मुंह ऐसे मूवमेंट करने में भी थोड़ा अच्छा लग रहा है अभी पहले से। और ये उंगली वाला? हाँ, ये उंगली वाला भी थोड़ा बेहतर लग रहा है सर। पहले तो ये हिलने में थोड़ा मुश्किल लग रहा था, लेकिन अभी थोड़ा बेहतर लग रहा है। ओके, हम आगे कोशिश करेंगे। अच्छा ठीक है सर। और नेक्स्ट 2-3 सेशन में पूरा क्लियर करने के लिए। अच्छा ठीक है ठीक है सर। अच्छा। और अभी जो आपका जो वीडियो लिया, हाँ जी, आपका परमिशन मिले तो इसको हम पब्लिश कर सकते हैं। अच्छा ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है? दिक्कत। और